और जो लोग मुंह से सांस लेते हैं या जो लोग खर्राटे लेते हैं उनमें भी प्रॉब्लम आएगी। तो जो दर्शक ये तय कर लें कि वो जो जिनके बारे में भी ये चर्चा कर रहे हैं कि उनमें से क्या कारण इनके लिए बन रहे हैं, उनसे पूछ लें अच्छी तरीके से कि ये जो कारण बताए जा रहे हैं उनमें क्या है। तो आम तौर पे मिलेगा कारण और ठीक भी हो जाएगा और कारण आप उसका इलाज करते हो तो ठीक हो जाएगा। दूसरे कुछ खाने वाली चीज़ें हैं जिनसे गैस बनती ज़्यादा और फिर वो बाहर निकलने की कोशिश करती है। जितने भी बीन्स हैं, मटर है, लेंटिल्स हैं, ये फली वाले, कैबेज, गोभी है, फूल गोभी, बंद गोभी, इससे ज़्यादा बनती है। प्याज से बहुत बनता है, ब्रोकली से, ब्रोकली बहुत ज़्यादा आजकल चर्चित हो रही है, तो ब्रोकली भी एक तरीके से गोभी का वैरायटी है। तो इन सबसे गैस बनती है, गैस प्रोड्यूसिंग चीज़ें हैं, और फिर वो गैस बनेगी तो अपना रास्ता निकाल लेगी जाने। और आप वैसे भी आपने देखा होगा, लोग कहते हैं कि बाय बादे की चीज़ खा ली तो हवा निकलनी शुरू हो जाएगी, है ना।